गाना कॉपी करने के लिए कोई भी की दबा। हेलो। हेलो, विक्रम जी से बात हो रही है। हाँ जी। आप इवेंट लाइन में काम करते हैं एंड फ्रीलांस में आप काम करते हैं, राइट? बिल्कुल सो विक्रम कौन जी, बोल अभी रहा है? एक प्रोजेक्ट आया हुआ है एंड इस प्रोजेक्ट के लिए हमें आपकी रिक्वायरमेंट थी 7 दिन के लिए। ओके। इसमें सिर्फ आपको चीजें सुननी है और नोट डाउन करनी है। सो वुड यू बी कंफर्टेबल डूइंग दिस? सुननी है और मतलब क्या करना है एक्चुअली, क्या प्रोजेक्ट? देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये प्रोजेक्ट है, इसका नाम है आधा पादा किसने पादा। हाँ? आधा पादा किसने पादा। आधा पादा। हाँ ठीक है, बताओ क्या करना है? इसमें क्या होता है, मैं आपको बता रहा हूँ कि हम एक रिसर्च कर रहे हैं जिसमें नर और मादा दोनों है। ओके। ठीक है। और ये रिसर्च 7 दिन कंटिन्यूअस रिसर्च होगी, जहां पर कुछ लोग आएंगे, उन्हें खिलाया ओके। पिलाया जाएगा और ओके। वो उसके बाद में जो है ना, वो गैस की प्रवृत्ति होगी पेट के अंदर में, और जो गैस निकलेगी हमें वो काउंट करनी है। तो ये रिसर्च इसलिए है कि कौन ज्यादा फार्ट करते हैं, नर या मादा। सो नर या मादा, मतलब ये आधा पादा किसने पादा। आपको भाई इवेंट लाइन वाले को तुम फोन कर रहे हो और आधा पादा कौन पता क्या? नहीं, मतलब आप करना क्या आप है? फ्रीलांस काम करते हैं ना, इसलिए आपको बस ये जो नर और मादा आएंगे हमारे यहाँ पर, इनके शरीर में एक यंत्र लगाई भी रहेगी जो ओके। जो उनकी फार्ट को कैलकुलेट करेगी, और आपके कान पे हेडफोन्स रहेंगे। तो आपको कौन सी संस्था से बात कर रहे हो आप? हाँ। सर, ऐसा है कि कान में आपके हेडफोन्स लगाए हुए रहेंगे, तो राइट साइड में आपको, ठीक है ना, हाँ। हाँ। राइट साइड में आपको नर हाँ। के पाद की आवाज सुनाई देगी, और ओके। ओके। हाँ। लेफ्ट में मादा की। वाह। ये मैं आपको बता रहा हूं कि आप हंस रहे हैं, बहुत वाजिब सी बात है, क्योंकि लोगों को लगता है कि यार ये बेसलेस है, लेकिन साइंस के फील्ड में ना इस रिसर्च का बहुत नहीं, ये योगदान तो है। बेज ही बेज है जब आप बात की जी। बात कर रहे हो तो। तो 7 दिन है और इसमें 7 अध्याय हैं जिसके ऊपर में आपको रिसर्च करनी है। पहला अध्याय है पहले दिन का, आधा पादा हाँ। कौन पादा। आधा पादा कौन सा? मेरी ठीक है ना? क्वालिफिकेशन तो बहुत कम है आपके भाई इस चीज नहीं के लिए। आपके राइट साइड में आपको ऐसी आवाज सुनाई देगी अगर ये नर की पाद है। ओके। और बाएं में आपको ऐसी आवाजें आएंगी। ओके। करना। सर, आप जरा से लाइन होल्ड कीजिएगा। हेलो। हाँ जी। जी। तो हेलो। जी, तो ये था पहला अध्याय। ओके। दूसरा अध्याय है आधा पादा कैसा पादा। आधा पादा कैसा पादा? पहला आधा पादा कौन पादा? कौन पादा? मेरा आधा तो पादा क्या? दाहिने में आपको मर्द की सुनाई देगी ऐसी, और बाएं में कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है? और कौन? दूसरा है आधा पादा कैसा पादा। कैसे में अच्छा। ये थोड़ी सी मतलब अजीब तरीके के आवाज आएंगे आपके दाहिने साइड में मर्द की, ठीक है, हाँ। और बाएं में महिला की। ओके। अच्छा। सुन रहे हैं आप? ओके। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट ध्वनि है, लेकिन आपको इसको तुरंत इसको तो आपको मुझे सबके तुरंत ध्वनि पकड़ना यंत्र, है। मुझे मेरा प्रोजेक्ट ये है कि मुझे सबके ध्वनि यंत्र चेक करने हैं। हाँ, आपको आपके कान में हेडफोन्स लगा करके सुनना है, ठीक है। हाँ। हाँ। तीसरा अध्याय होगा आधा पादा नून आधा पादा नून सवादा। नून पाद। नून सवादा। तो इसमें क्या होता है, नमक की मात्रा हम थोड़ी ज्यादा देते हैं, अच्छा। तो हाँ। क्वांटिटी ऑफ फार्ट इट इंक्रीजेज। ओके। दाहिने कान में ऐसी आवाज, ठीक है, और बाएं में महिला की आवाज आएगी ऐसी।
तो आप देखिए, आप तैयार हैं इस प्रोजेक्ट को लेने के लिए? सूंघना नहीं है, सिर्फ सुनना है। भाई पैसे कितने मिलेंगे? मैं सबकी बात क्या बोलते चेक कर लूंगा भाई। पैसे देखिए, दिन के 3,000 रुपए। और कितने घंटे का ये 8 घंटे का होगा। अच्छा। चौथा अध्याय भी है इसका। आधा पादा, ये क्या पादा? अच्छा, आधा पता ये क्या पादा? ये क्या पादा? दाहिने कान में हाँ। ऐसी और बाएं कान में हाँ भाई। आप तैयार हैं? भाई कौन बोल रहा है पहले ये बताओ। मजाक मेरे साथ पहले। मैं आरजे प्रवीण बोल रहा हूँ, रेड एफएम से। बट पहली बार ऐसा हुआ है, मुर्गा बनाते मैं खुद इतना हंसा। भाई कचौड़ी खा के ऐसी बहुत निकाली है और बहुत ऐसी सुनी है, ठीक है? भाई थैंक यू भाई। रेड एफएम बजाते and to end it